सूझवान आगू सुरजीत सिंह जी फूल वो तुहाडे नाल अपने विचार सांझे करनगे। लगातार पंजाब दिनां तों मोर्चे दे विच डटे हुए मेरे सत्कारयोग ते जुझारू किसान भरावो ते भैणों, ज्यों ज्यों अपना मोर्चा अगे वध रहा ते 26 जनवरी वाला जिहड़ा एक्शन प्रोग्राम है किसान परेड वाला वो नेड़े आ रहा है, त्यों त्यों सरकार दी जिहड़ी केंद्र दी मोदी सरकार है उहदी धड़कण तेज हो रही है। धड़कण कह लो भावें धुड़कू कह लो उहदे अंदरला धुड़कू तेज हो रहा है। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਆਪਣੇ ਤੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਹੈ, ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਤੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਕੀਲਾਂ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਧੜਕਣ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੜਕੂ ਦਿਸਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਪਰੇਡ ਦਾ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨ ਪਰੇਡ ਦਾ ਤਾਂ ਬਹਾਨਾ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਸ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਤੇ ਝੰਡਾ ਚੜਾਉਣਗੇ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਮੋਦੀ ਦੀ ਪਰੇਡ ਹੋਊਗੀ ਉਹ ਪਰੇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਲਲ ਪਾਉਣਗੇ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਤੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਸਾਫ਼ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਅੰਦੋਲਨ 3 ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ MSP ਹੈ ਉਹਦੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਗਰੰਟੀ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਉਣਾ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ। ਅਜੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦਾ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਣਾ, ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਮੋਦੀ ਦੀ ਪਰੇਡ 'ਚ ਨਹੀਂ ਵੜਨਾ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਬਿਆਨ ਸਾਰੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ 30 ਦੇ 30 ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਵੀ ਭਾਈ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦਾ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਣਾ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਬਣ ਜੂਗਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਤੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਭਰਾਵੋ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਬਈ ਪਰੇਡ ਕਰਾਂਗੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ 2 ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ 2 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਟਰੈਕਟਰ ਆਪਣੀਆਂ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਤੇ ਪਰੇਡ ਹੋਊਗੀ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿਹਾ, ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਅਧਿਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਅਧਿਕਾਰ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰੀ ਕੋਈ ਵੀ ਨਾਗਰਿਕ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਵਪਾਰੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਦੁੱਖ ਦੱਸਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਪਣਾ ਫਰਿਆਦ ਕਰਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਇਕੱਠ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਰੋਸ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਅਧਿਕਾਰ ਖੋਹਿਆ। 26 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਰੁਕਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਰੁਕਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਸੀ। 26 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਪਰੇਡ ਗਰਾਊਂਡ ਪਰੇਡ ਨਹੀਂ ਰਾਮਲੀਲਾ ਗਰਾਊਂਡ, ਜੋ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਮਲੀਲਾ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜਾਣ ਦਾ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ। ਸੋ ਜੇ ਇੱਥੇ ਰੁਕੇ ਹੈ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਰੋਕੇ ਹੈ, ਜੇ ਆਹ ਸੜਕਾਂ ਜਾਮ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਾਮ ਆਪ ਕਰਵਾਈਆਂ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਜਾਮ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਜਦੋਂ ਨਾ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਰੋਸ ਵਜੋਂ ਇਹ ਸੜਕਾਂ ਜਾਮ ਕੀਤੀਆਂ, ਹੁਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਹਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗਾਹਾਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਆਪਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣਾ ਰੋਸ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਲਾਲ ਕਿਲੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੋਦੀ ਦੀ ਪਰੇਡ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਤੇ ਦੋਸ਼ ਲਾ ਰਹੇ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਇਹ ਟਰੈਕਟਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਟਰੈਕਟਰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ, 26 ਜਨਵਰੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਜਾਓ ਇੱਕ ਦਿਨ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਕੱਠ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ? ਇਹ ਅਸੀਂ ਮੁੱਕਰਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਆਪਣੇ ਟਰੈਕਟਰ ਇੱਥੇ ਆ ਇਦੋਂ ਦੁੱਗਣੇ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਉਹ ਇਕੱਠ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪੈਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਆਹ ਅੜਿਆ ਖੜਾ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਅੜੀ ਖੜੀ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ 3 ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ,
फिर ही रद्द होने हैं। जे साड़ी गिनती नहीं वधदी, साड़ी संख्या नहीं वधदी, साड़ा प्रेशर नहीं वधदा, फिर यह कानून रद्द नहीं होने। असीं कहा भी भाई जिहड़ा भी कोई रह गया ट्रैक्टर लिआउण कन्नियो वो उदा 26 जनवरी नूं हर हाल लैके आवे। ते नाल जिहड़ा दोष लाउंदे ने आपां जिद्दे 26 नवंबर नूं हरियाणा की हद तो जो नाका सीगा उन्हां दी बैरीकेडिंग तू तोड़ के गाह दिल्ली आए हैं, इस नूं कहिंदे आ भी ओह हिंसा करनगे, इस नूं कहिंदे आ भी तुसीं जिहड़ियां ट्रैक्टरां दे उत्ते सुरक्षा छतरियां ला रहे हैं, आपां ला रहे हैं भी ठीक है, आपदी सुरक्षा की खातर छतरी ला लेनी ये कोई पाप नहीं, ये कोई हमला नहीं। ट्रैक्टर की छतरी आपदे आप उन्होंने बिच नहीं बढ़ती बजती, उन्होंने वो जेडे ट्रैक्टर छतरी से ला रहे हैं ट्रैक्टर से उन्होंने बयान दिता उन्होंने किसानों ने भी जो असी 26 नवंबर न लंघे से साडे छतरियां है नहीं सी, अथरू गैस के कोले साडे बजे है, जख्मी किया सानू, पानी दियां विछाड़ां बजगियां ने सानू जख्मी किया, बेसुरत किया, पर हुण असी अपने आप से पानी दियां विछाड़ां नहीं बजन देणगियां, अपने आप से अथरू गैस के गोले नहीं बजने, सरकार के जिहड़े गोले है असी आपकी रक्षा करनी। और ट्रालियां के उत्ते जिहड़ियां छतरियां ने वो साडी ढाल है, वो साडी हमला करने वाली तलवार नहीं, वो साडी रक्षा करने वाली साडी ढाल है। असी आपकी रक्षा की खातर कुछ भी कर सकते हैं, रक्षा की खातर जो सानू पता भी साडा विरोधी है, साडा दुश्मन है, वो साडे खून का तिहाया, वो साडा खून डोल सकता, तो फिर असी आपकी सुरक्षा क्यों ना करके असी सरकार नू दस देना चाहते हैं करांगे सुरक्षा। एदी गल खून का जिहड़ा तिहाया कोई कह सकता भी जां रहिमी कही जाने हो किहड़ा तुहाडा खून इन्होंने पी लिया, किहड़े तिहाया हो गया, नोट कर लो। पंजाब दे अज अपना पजामा दिन है ते 100 तो थोड़े घड़ी 5-7 घट है, 90 तो उपर किसानां दीआं जानां जा चुकियां ने। ये साडा खून इस सरकार ने पीता, साडे 90 किसानां दीआं जानां लैके उन्हां दीआं शहीदां शहादतां लैके, ये साडा दोष है। असी किसे दी जान नहीं लई, असी उहदे लंघ के आए हां जिद्दे 26 नवंबर नूं कोई ऐ नहीं सी वी जिहड़े कहिंदे आ वी किसान आप महारे आ, नौजवान आप महारे आ, इक वी दसो 26 नवंबर नूं किसे पुलिस वाले दे इक वी चोट मारी होवे, एक भी पुलिस वाले का सिर पाड़िया होवे, हजारां पुलिस वाले दे विच दी लंघ के आए है किसे ने कोई चोट नहीं मारी, फिर किवें कह सकदे आ वी किसान साडे ते हमला करनगे। असी किसे दे हमला नहीं कीता, ना साडा हमला करन दा हिंसक होण दा कोई प्रोग्राम है, पर असी कहने आ वी सरकार जिहड़ी अपने आप नूं दुद्ध धोती कहाउंदी है उहने साडे 90 किसानां दीआं जानां लईआं, 90 किसानां दीआं कातल है वो कातलां जिहड़े साडे कतल कीते आ उहनां दा हिसाब लवांगे, मोर्चा हिसाब लऊगा सरकार तो। अगली गल है रक्षा करना, हिंसक होना, शांतमई होना, साडा अंदोलन शांतमई है, गैर हिंसक है, पर जो कई बार जो पता भी दुश्मन साढ़े ते हमला करूगा आपका डिफेंस दे विचों, मैं एक मिसाल दिना कुदरत का भी निजम है, जानवर भी इस गल नूं जानदे आ, जंगली जानवर जां जिहड़े देसी जानवर है, तुसीं वेख्या होना आह बाहरला बिल्ला जाति का जिहड़ा कोई जानवर आ, बिल्ली है जां बिल्ला है, तजर्बा करके देख लिओ, उहनूं घेर लिओ तुसीं चार छफेरिओ, जदों उहनूं पता लग गया भी हुण मेरी जान की खैर नहीं, हुण मैनूं लंघण नूं कोई थां नहीं किसे पासे, हुण मैं अगे वध नहीं सकदा आपदी मंजिल वल, फिर वह बिल्ली की करती है जब बिल्ला हिक च वजदा, वो जो हिक च वजदा बंदे दी एक बारी बंदा बंदल जांदा मूरला ते उहने चिर नूं निकल जांदा, उहनूं की कहोगे तुसीं, बिल्ले ने तुहाडे ते हमला कीता जां बिल्ले ने आपदी रक्षा कीती है, हमला नहीं कीता, जदों घिर गया फिर उहने हमला कीता। सो इस करके जदों कोई अंदोलन मोर्चा सानू ऐ लगता भी सरकार ने हुण चार छपेरे घेर लिया, सानू कोई स्पेस है नहीं, फिर असीं अगे वधदे हां, उस मौके जे माड़ा मोटा कोई टकराव हो गया
तो बिल्ले वाला टकराई है, कोई हमला नहीं हुंदा। आपके बचाव की खातर, आपकी रक्षा की खातर, आपकी मंजिल ते पहुंचन की खातर वह एक ही हिला हुंदा। सो किन्निया आप इतिहास चक सकते हैं, गुरुआं का इतिहास है, अंग्रेजों के खिलाफ साडे आजादी का इतिहास है, हुण काले अंग्रेजों का इतिहास है। भला जिहड़े इह कहिंदे आ वी असीं कई कहिंदे आ सानू इन्हां दे सियासतदान भी जदों भी सरकार हमला करती है, सरकार की पुलिस हमला करती है तो पहले लोग कसूरवार होंदे आ, लोग उन्होंने उकसाउंदे आ। जे लोग उकसाउण ना फिर वह कदे शांतमई ते हमला नहीं करती। इहो जिहा सिधांत प्रचारिया जाता। मैं उन्होंने सियासतदानों पुछना चाहना भी जदों अंग्रेजा ने 1919 के जलियांवाला बाग के शांतमई कानफ्रेंस कर रहे किसानों मजदूर हिंदुओं मुसलमान सिखा से गोलियां भराइया सी, उदों उन्होंने जलियांवाले बाग के जिहड़े कट्ठे हुए लोग सी उन्होंने किहड़ा हमला किया सी, किहड़ी शांति भंग की सी, किहड़ी हिंसा की सी। इहदे बावजूद भी उन्होंने गोलियां का भुन्निया, जनरल डायर दियां जिहड़ियां मशीन गन्नां ने गोलियां का भुन्निया। क्यों भुन्निया सी? भी इन्हां ते इन्नी दहशत पै जे भी मुड़ के कोई सरकार के खिलाफ लड़न की जरूरत ना करे, हौल पै जे इन्हां दे अंदर, सहम पै जे। सो इस करके लोग कदे हमलावर नहीं हुंदे, किरती लोग। इतिहास दे विच जदों भी हमलावर होए आ, हिंसक होए आ, हमेशा जिहड़े हुक्मरान है अपनी ताकत के नशे दे विच जिहड़े अन्ने हुंदे आ उही हमलावर हुंदे आ। उही ताकत का नशा मोदी नूं है। इह जिहड़ा मोदी अमित शाह जोड़ी है इस नूं भी उही ताकत का नशा। जे हमला होया साडे ते तां सरकार तरफों होऊ, साडे तरफों नहीं होऊगा। असी कदे हमले वाली आप हमला करने वाली कदे असी ना लैण अपनाई। अज तिकर मैं 1980 का तुरिया होया बी ए करके, उदे तो किसान अंदोलन तुरिया होया 40 साल हो गए। मैनू कहिंदे आ वी इह भड़काऊ है, सुरजीत फूल भड़काउंदा, सुरजीत फूल लैक्चरां नाल भड़काउंदा किसानां नूं, इह किसानां दे पुत मरवाऊगा। मैं पुछदा भी 40 सालां दा मेरा किसान अंदोलन का इतिहास है, किन्ने क मैं किसान पुत मरवाते? जे मैं 40 सालां च किसानां दे पुत नहीं मरवाए, हुण मेरा सिर नहीं फिरिया। सानू भी किसानों के पुत्तां दा उन्ना ही फिक्र है जिन्ना सरकार नूं फिक्र है, जिन्ना इहदे इह जिहड़े साडे विरोधी सियासतदान है, साडे विरोधी आ उन्हां नूं फिक्र है। असी हक चाहुंदे हां, असी 3 कानून रद्द कराउणा चाहुंदे हां, ते इहदी खातर जे सानू कोई कुरबानी करनी पई आप कुरबानी करांगे। मूहरे हो के किसानों के पुत्तां नूं, नौजवानों नूं मगर रखांगे। 26 तरीक नूं भी जे इहो जी नौबत आई मूहरे आप लगांगे, पहला जबर आप सहांगे। जे इन्हां ने साडे जबर दा साडा सिदक परखना होया, पहला असी कहांगे साडे आगूआं दा सिदक परखो भी असी जे आगूआं नूं तुसीं झुका ना सके, गोले सिट के पानी सिट के, फिर साडे फौज भी साडे नौजवान भी नहीं झुकणगे। तो यह साडा लाण है। तो एक गल, मैं अखीर तो स्टेट सैकटरी खड़ा हो गया, मैं कह के अपनी थान लाऊंगा, भरावो जो अंदोलन है वो मोमेंटम कह लो ओदा जां मोशन कह दो हमेशा बनया रहना चाहिए। एक गड्डी आपां चलाउणे आ, बलैरो चलाउणे आ, होर चलाउणे आ, मूहरे कोई चीज आ गई एकदम आपां नूं ब्रेक मारने पैंदे आ, दुबारे ओदा मोशन बनाउण ते 100 दी स्पीड ते लियाउण ते घट्टो घट 5-7 मिनट 10 मिनट लगदे आ। उही गल मोर्चे दा मोमेंटम, मोर्चे दा मोशन हुंदा। असीं चाहुंदे आ जदों सानूं सपोर्ट मिल रही है, हमायत मिल रही है देश विदेश की, सानू पैसा मिल रहा, सानू ट्रैक्टर मूंह मंगे मिल रहे हैं, फिर असी आपदा मोशन क्यों क्यों घटागे? मंजिल ते पहुंचण दी खातर साडा मोशन मोर्चे का मोमेंटम घटना नहीं चाहिए। जे अद बचाले मोमेंटम घट गया ठीक है, जे साडा सपोर्ट घट गई, लोगों ने सानू ना साथ दिता, सानू फंड ना दिता, उदों असी कह देंगे भी भाई हुण तां ठंडा करना, पिछे हौली हौली हटना यह मजबूरी है। पर उन्ना चिर तक जिन्ना चिर सारे पासों तो बेथा समर्थन मिल रहा, पैसा मिल रहा, फिर असी मोर्चे का मोमेंटम नहीं घटावे। जिहड़ा भी ऐलान किया 26 तरीक का कुछ भी हो जाए उसे लागू करांगे। यह लखां लोकां का फैसला, सारिया जथेबंदियों का फैसला। असी किसी सरकार की घुरकी तो डर के, सरकार के अथरू गैस के गोले तो डर के 26 तरीक का एक्शन प्रोग्राम है, दिल्ली परेड करने का प्रोग्राम है,
ਇਹ ਕਦਾ ਚਿੱਤ ਨਹੀਂ ਬਦਲੂਗਾ। ਸੂਰਜ ਇਧਰੋਂ ਦੀ ਬਜਾਏ ਇਧਰੋਂ ਚੜ ਸਕਦਾ ਪਰ 26 ਵਾਲਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਪਰੇਡ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਦਲੂਗਾ। ਇਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।